नमस्कार, हलचल में आपका स्वागत है। सबसे पहले नजर डालते अपने शहर और आसपास की हलचल पर। फिलौर के विश्वकर्मा मंदिर के निकट एक घर को चोरों ने बनाया निशाना। 10,000 रुपए की नकदी और 21 तोले सोना चोरी कर हुए फरार। जलंधर पश्चिम विधानसभा उपचुनाव को लेकर जलंधर वेस्ट के अलग अलग वार्डों में आपकी चुनावी सभाएं। मुख्यमंत्री भगवंत मान की पत्नी डॉक्टर गुरप्रीत कौर और विधायक रमन अरोड़ा हुए शामिल। और अब हलचल विस्तार से। फिलौर के विश्वकर्मा मंदिर के निकट एक घर में चोरी की बड़ी वारदात सामने आई है। चोरों ने घर के ताले तोड़कर 10,000 रुपए नकद और 21 तोले सोना चुरा लिया है। इस घटना की जानकारी देते हुए मंजीत कौर ने बताया कि वे अपने मायके गई हुई थी। जब वे वापस लौटी तो उन्होंने देखा कि घर का मुख्य गेट और अन्य दरवाजों के ताले टूटे हुए थे। घर के अंदर से 10,000 रुपए नकद और 21 तोले सोना गायब था। इस संबंध में उन्होंने थाना फिलौर में शिकायत दर्ज करवाई है। तो वहीं मौके पर पहुंचे एएसआई सुभाष ने कहा कि पुलिस मामले की जांच कर रही है और चोरों की तलाश में जुट गई है। इस घटना से इलाके में दहशत का माहौल है और लोगों ने सुरक्षा बढ़ाने की मांग की है। मेरा नाम मनजीत कौर है। मैं मोगे गई हुई अपने पेके जी वीरवार में जी। असी आई जाना से तो अचानक तबीयत खराब होने करके नहीं आए जी। असि हम 11 बजे अपने घर आए हैं जी। तो साढ़े ताले टूटे हुए सी, मेरी सारी अलमारी खिलरी पई है। ਠੀਕ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਲੈ ਗਏ ਲੁੱਟ ਕੇ, ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ। ਕੀ ਲਗਾਇਆ ਪਤਾ, ਦੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ? ਮੈਂ ਹਜੇ ਕੋਈ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ, ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਮੇਰਾ ਬਾਹਰ ਪਿਆ ਕਿਲੋ। ਹਾਂਜੀ, ਕਿੰਨਾ ਗੋਲਡ ਸੀ? ਕੈਸ਼ ਵੀ ਸੀਗਾ? ਕੈਸ਼ ਤਾਂ 10,000 ਰੁਪਇਆ ਸੀ। ਗੋਲਡ ਕਿੰਨਾ ਸੀਗਾ? ਗੋਲਡ ਸੀਗਾ ਹੋਣਾ ਕੋਈ 20-22 ਤੋਲੇ ਸੋਨਾ। 20-22 ਤੋਲੇ ਦਾ। ਕੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਆ ਗਿਆ? ਆਏ ਹਾਂ ਜੀ। ਕਿਸੇ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੌਣ ਬੰਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਸ਼ੱਕ ਹੈਗੇ ਆ ਜੀ, ਗਲੀ ਮਹੱਲੇ ਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਚੋਰ। ਓਕੇ, ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਚੈੱਕ ਆ। ਕੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਾਉਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ? ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰੂੰਗਾ। ਓਕੇ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਲੋਕ ਖੋਲੇ ਆ, ਉਹ ਚਾਬੀਆਂ ਕਿੱਥੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਈਆਂ? ਚਾਬੀਆਂ ਜਾਣਕਾਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਸੀ? ਬਾਹਰੋਂ ਲੋਕ ਤੋੜਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਹਾਂ, ਆਹ ਕਮਰੇ ਦੀਆਂ ਮੇਰੇ ਦੀਆਂ ਚਾਬੀਆਂ ਉਧਰੋਂ ਲੱਭੀਆਂ ਮੇਰੇ ਦੂਜੇ ਕਮਰੇ ਚੋਂ। ਲੈਟਾਂ ਉਹੀ ਜਗਾਈਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ। ਫਾਲਤੂ ਲੈਟਾਂ ਨਹੀਂ ਜਗਾਈਆਂ, ਅਲਮਾਰੀ ਤੋੜੀ ਬਸ ਮੇਰੀ। ਅਲਮਾਰੀ ਤੋੜ ਕੇ ਸਾਰੀ ਅਲਮਾਰੀ ਭੰਨ ਕੇ ਸਮਾਨ ਕੱਢ ਲਿਆ, ਹੋਰ ਨੀ ਕੁਛ ਵੀ ਚੇੜੇ। ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਇਨਸਾਫ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਚੋਰਾਂ ਨੂੰ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਫੜਿਆ ਜਾਵੇ। ਮੌਕੇ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਸਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਖਿਲਰਿਆ ਪਿਆ ਸੀ। ਇਹ ਕਰੀਬ ਪਰਸੋਂ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਪੇਕੇ ਪਰਿਵਾਰ ਗਏ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ। ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦੇ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਅੰਦਾਜ਼ਨ ਵੀ ਕੀ ਚੋਰੀ ਹੋਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਦਰਖਾਸਤ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ? ਹਾਂ, ਦਰਖਾਸਤ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦਿੰਦੇ। ਕੀ ਇੱਥੇ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਕੈਮਰੇ ਵੀ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਹੇ? ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਕੈਮਰੇ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ, ਦੇਖ ਲਵਾਂਗੇ ਕੀ ਹਿਸਾਬ ਕਰਾਂਗੇ। ਠੀਕ। जलंधर पश्चिम विधानसभा चुनाव के लिए विधायक रमन अरोड़ा चुनावी अभियान में जलंधर वेस्ट के अलग अलग वार्डों में मुख्यमंत्री भगवंत मान की पत्नी डॉक्टर गुरप्रीत कौर को साथ लेकर चुनावी सभाएं की, जिसमें लोगों का भरपूर समर्थन मिला। इस मौके पर उन्होंने कहा कि जनता काम करने वाली पार्टी को ही वोट करेगी। उन्होंने कहा कि मोहिंदर भगत एक ईमानदार व्यक्ति हैं और जलंधर वेस्ट को अच्छी तरह से जानते हैं। इस दौरान उन्होंने विरोधी पार्टियों पर जमकर निशाना भी साधा। इस मौके पर कई परिवार आम आदमी पार्टी में शामिल हुए। जलंधर से हलचल के लिए कैमरामैन जगमोहन की रिपोर्ट। ना कोई काम है, कोई कार्य पूरा नहीं हो सकता। ਜੇ ਜਨਤਾ ਸਾਥ ਦੇ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਅਸਮਾਨ ਦੀਆਂ ਉਚਾਈਆਂ ਵੀ ਛੂ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਸਾਡੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਇਹੀ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦਾ ਸਾਥ ਵੋਟ ਦੇ ਰੂਪ 'ਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਨਾਲ ਜੁੜੋ, ਸਾਥ ਦਿਓ। ਸਾਡੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਮਹਿੰਦਰ ਭਗਤ ਜੀ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇੱਕ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੀ ਇਮੇਜ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਸੱਚੇ ਸੁੱਚੇ ਇਨਸਾਨ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਮਹਿੰਦਰ ਜੀ ਦੀਆਂ ਸਿਫਤਾਂ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਹਰੇਕ ਬੰਦਾ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਹਿੰਦਰ ਜੀ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰੀਫੀ ਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾਉਣੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਇੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮਾੜੇ ਚੰਗੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਵੀ ਜਿਤਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲਏ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਲਈ। ਵੈਸਟ ਹਲਕੇ ਦੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਵੀ ਨੇ, ਹਰ ਮਹੱਲਿਆਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ। ਕੰਮ ਗਰਾਊਂਡ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਹੋਏ, ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਾਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲਈ ਤੁਹਾਡੀ, ਕਿ ਕੋਈ ਜਨਤਾ ਨੇ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿਤਾਇਆ, ਜਨਤਾ ਦਾ ਹਾਲ ਚਾਲ ਪੁੱਛ ਲਈਏ, ਕੰਮ ਕਰਾਈਏ। ਪਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਭਗਤ ਪਰਿਵਾਰ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਕਰੂਗਾ ਹੀ। ਸਾਡਾ ਮਾਨ ਪਰਿਵਾਰ ਵੀ, ਅਸੀਂ ਜਲੰਧਰ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ। ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਮਦਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਹੀ ਕਿਹਾ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਖਿਲਾਫ ਹੈ। ਆਵਾਜ਼ ਦਿਓ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜੋਰ ਨਾਲ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵੀਰ
गौरव अरोड़ा जी ने ग्रह विखे अज इन्होंने अंथक प्रयासों के नाल अज एक परिवारक मिलनी गोविंद नगर के जी करवाई है वो साढ़े पंजाब के दिलों की धड़कन और सारे ही धर्मां का सत्कार करने वाले सरदार भगवंत सिंह मान मुख्यमंत्री पंजाब उन्होंने धर्मपत्नी डॉक्टर गुरप्रीत कौर जी आए ने। मैं अपने वालों और तुहाडे सारे वालों इन्हों का आया थे जी आया मैं गौरव अरोड़ा बेनती करना रमन जी मुंडा गौरव अरोड़ा जी इन्हें बहुत मेहनत कर रहे वार्ड च और वार्ड नंबर 45 पुराना 45 हुण निंजा बन गया नवा कोई वार्ड नूं निंजा इन थापी को बड़े नूं तेज हो गए ते मैं रमन अरोड़ा जी कोलों दो मिनट पासे आऊं। जलंधर पश्चिम निर्वाचन क्षेत्र में कांग्रेस उम्मीदवार सुरेंद्र कौर के लिए प्रचार करते हुए जलंधर से सांसद चरणजीत सिंह चन्नी ने घर घर जाकर अभियान चलाया। इस दौरान उन्होंने भाजपा उम्मीदवार शीतल अंगुराल पर निशाना साधते हुए कहा कि शीतल अंगुराल की आपराधिक पृष्ठभूमि है और वह अवैध जुआ अड्डा और शराब का कारोबार चलाते हैं। इस मौके पर उनके साथ राजकुमार वेरका, आदमपुर विधायक सुखविंदर सिंह कोतली और जलंधर पश्चिम से कांग्रेस उम्मीदवार बीबी सुरेंद्र कौर भी मौजूद थे। चरणजीत सिंह चन्नी ने जनता से अपील की कि वह शीतल अंगुराल जैसे उम्मीदवारों को वोट ना दें जिनकी छवि आपराधिक है और जो अवैध कार्यों में लिप्त हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ही एकमात्र पार्टी है जो क्षेत्र के विकास और जनता की भलाई के लिए काम कर सकती है। जलंधर से हलचल के लिए कैमरामैन राजेश शर्मा की रिपोर्ट। बड़ा धन्यवादी हाँ कि तुसी डी साडी आमद दे विच इकट्ठे होके बैठे और मैं देख रहा हाँ कि लगभग नौजवान मुंडिया की गिनती बहुत ज़्यादा है जिते नौजवान शक्ति आदमी नाल बालमिक शक्ति जुड़ जाए फिर मूहरे कोई नहीं टिकता। साड़ी सरकार बनी मैं मुख्यमंत्री बनाया गया कांग्रेस पार्टी ने बनाया तो मेरे नाल राजकुमार वेरका जी ने कैबिनेट मंत्री बनाया वाल्मीक बरादरी को मान दिता सत्कार दिता कांग्रेस पार्टी राजकुमार वेरका जी ने दिल्ली दे विच एससी कमीशन का वाइस चेयरमैन लगाया उसदे विच भी वाल्मीक बरादरी को कांग्रेस पार्टी ने माण दिता। अज जे MLA बनते हैं जे मंत्री बनते हैं जे मुख्यमंत्री बनते तो यह बाबा साहब की देन है तो कांग्रेस पार्टी की देन है कि अज अपने बंदे अगे वधे। इसलिए मैं थोड़ा बेनती करना है कि चोणा का माहौल है अपन विचार करना पैना कि अपने किन वोट पानी आम आदमी पार्टी भी खड़ी है इन्होंने एक भी वाल्मीक लीडर नू मंत्री नहीं बनाया कांग्रेस पार्टी ने राजकुमार वेरका जी ने बनाया कोई मेन अहुदा नहीं इन्होंने दिता। इसलिए अज अपनी वोट की हकदार कांग्रेस पार्टी है। मैं थोड़ा हाथ जोड़ के धन्यवाद करदा कि तुसी मैनु बहुत वोटा पा के जिताया तो अपनी 2.25 लाख वोटा की जीत हुई है। उस तरह मैं अज थानू बेनती करना आ कि अज अपने विचकार श्रीमती सुरेंद्र कौर कांग्रेस पार्टी ने उम्मीदवार दिते आपने उन्होंने जितवाना है। साड़ी समुची सीनियर लीडरशिप अते सामने बैठे कांग्रेसी भैणों ते भरा गल इस तरह की इलेक्शन का माहौल पूरा पक चुका समा बहुत घट है ते तुसी ये जेड़ा प्रोग्राम रखिया बहुत चंगा प्रोग्राम बड़ा इकट्ठ है ते तुहाडा दिल दीआं गहराईआं तों धन्नवाद। तुसी सारे मेरे सिर मत्थे ते मेरी बड़ी मजबूत टीम हो नावां दी तफसील च ना जांदी होई मैं आप सब नूं सिर्फ ते सिर्फ एक अपील करदी हाँ कि 10 तरीक नूं जिहड़ी कांग्रेस नूं एक एक वोट पा के आप अपनी कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार थोड़ी भैन थोड़ी धी बीबी सुरेंद्र कौर को कामयाब करना।
प्रसिद्ध समाज सेवा संस्था दिशा दीप ने नकोदर के सिद्धवां स्टेशन के कब्रिस्तान की खाली जगह में 100 फलदार और औषधीय पौधे लगाए हैं। इस मौके पर इंडो अमेरिकन फ्रेंड सोसाइटी के चेयरमैन रमन दत्त ने मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित होकर पौधे लगाए। ये फलदार पौधे रमन दत्त द्वारा ही प्रायोजित किए गए हैं। इस मौके पर गांवों और इलाके के निवासियों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि पंजाब और देश में पेड़ों की अंधाधुंध कटाई और नए पेड़ों का ना लगना ना केवल धरती का और विश्व का पर्यावरण खराब कर रहा है, बल्कि इसका तापमान भी बढ़ रहा है, जिससे मानव अस्तित्व को खतरा पैदा हो गया है। देश भर में पंजाब में वनों के तहत क्षेत्र मात्र 2% है, जो सबसे कम है, और ये चिंता का विषय है। जिस भी व्यक्ति या संस्था को पौधे चाहिए वह दिशा दीप से संपर्क करें, वह उन्होंने मुफ्त में पौधे उपलब्ध करवाएंगे। इस मौके पर लायन एस एम सिंह ने कहा कि पर्यावरण का संरक्षण और संतुलन किसी एक व्यक्ति या संस्था का काम नहीं है, इसके लिए सामूहिक प्रयास जरूरी है। अगर हर व्यक्ति एक पेड़ भी लगाए तो उसकी देखभाल करे तो आने वाले समय में हर धरती के बढ़ते तापमान और जलवायु संतुलन को काबू कर सकेंगे। इस अवसर पर कपिल, जसविंदर सिंह, रमेश लखनपाल और एसपी सिंह ने कहा कि दिशा दीप की घर के आंगन में एक फलदार पेड़ मुहिम का भारी स्वागत हो रहा है और दिशा दीप इस सीजन में 500 फलदार छायेदार और औषधीय पौधे लगाएंगी। इस मुहिम में पंजाब प्रेस क्लब के सचिव मेहर मलिक, इकबाल मलिक, सरपंच नछत्र राम, मोहम्मद इकबाल, मोहम्मद सिराज, मोहम्मद असलम, तलब अली, इरफान मलिक, शरीफ अली और सुरेंद्र शर्मा सहित बड़ी संख्या में युवाओं ने पौधे लगाए। जलंधर से हलचल के लिए कैमरामैन रजनीश शर्मा की रिपोर्ट। आर एस माच मंदिर शहीद भगत सिंह नगर में साप्ताहिक सत्संग एवं यज्ञ का आयोजन किया गया। इस अवसर पर कार्यक्रम के मुख्य यजमान कुबेर शर्मा एवं नंदनी शर्मा व प्रदीप शर्मा एवं तान्या शर्मा परिवार ने पवित्र पावन वेद मंत्रों से यज्ञ वेदी पर उपस्थित होकर आहुतियां प्रदान की। इस अवसर पर यज्ञ ब्रह्म आचार्य सुशील आर्य ने पवित्र पावन वेद मंत्र द्वारा यज्ञ को संपन्न करवाया। आर एस माच के प्रसिद्ध भजन गायिका सोनू भारती व रवि पौडवाल ने ईश्वर भक्ति के भजन सुनाकर सभी को मंत्रमुग्ध कर दिया। इस अवसर पर कार्यक्रम के मुख्य वक्ता वैदिक विद्वान आचार्य सुशील आर्य जी ने अपने प्रवचनों के माध्यम से उपस्थित भक्तों को मार्गदर्शन भी किया। आर्य समाज के उप मंत्री सुनीत भाटिया ने मंच संचालन किया और आर्य समाज के उप प्रधान जसविंदर कालिया ने सभी का धन्यवाद किया और कहा कि ऋषि दयानंद जी ने आर्य समाज की स्थापना करके और वेदों का ज्ञान देकर संसार का उपकार किया। इस अवसर पर ओम प्रकाश मेहता, भूपेंद्र उपाध्याय, विजय कुमार चावला, चौधरी हरिचंद्र, पूनम मेहता, सुनीता रानी, जसविंदर कालिया, राजीव शर्मा, सुरेंद्र खन्ना, वेद प्रकाश भाटिया, पवन महाजन, राजवीर सिंह, अनिल मिश्रा, अमित सिंह, उषा कालिया, अमरनाथ, अर्चना मिश्रा, शिवम मिश्रा, मोहन आर्य, केदारनाथ शर्मा तथा अन्य नगर निवासियों ने भाग लिया। जलंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत की रिपोर्ट। सिद्ध शक्ति पीठ श्री देवी तला मंदिर के पावन दरबार में साप्ताहिक भजन संध्या का आयोजन किया गया, जिसमें भजन गायक किशन गोपाल मैपी एवं वरसुख ब्रदर जैन पार्टी ने गणेश वंदना को गाकर इस भजन संध्या की शुरुआत की, जिसके बाद भजन गायक ने मां की
सुंदर भेंटों का गुणगान कर उपस्थित भक्तों को झूमने पर विवश कर दिया। इस मौके पर श्री देवी तलाब मंदिर प्रबंधक कमेटी के कोषाध्यक्ष पविंदर बहल, अवतार गब्बी, साधु राम कालिया, सेवादार मास्टर हरिचंद, शिव सहगल, कपिल सहगल ने गायक किशन गोपाल, मेपी एवं वरसुख ब्रदर्स एंड पार्टी को स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित भी किया। जलंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत की रिपोर्ट। I'm gonna make it.
सिद्ध शक्तिपीठ श्री देवी तला मंदिर के पावन प्रांगण में स्थित ट्रस्ट महाकाली मंदिर में साप्ताहिक भजन संध्या का आयोजन किया गया, जिसमें भजन गायक विजय कौड़ा एंड पार्टी ने गणेश वंदना को गाकर इस भजन संध्या की शुरुआत की। इस मौके पर मंदिर कमेटी के सदस्य योगेश्वर शर्मा, अशोक सोपती, नरेंद्र सहजपाल, चंद्रमोहन ढींगरा ने भजन गायक विजय कौड़ा एंड पार्टी को माँ की चुनरी देकर सम्मानित भी किया। इस अवसर पर अशोक शीतल, संजीव सानी, सोहन लाल, किरण कुमार, राजेंद्र मदान, यशपाल गोवर्धन गोंदीर, नरेंद्र शर्मा सहित असंख्य भक्तजन भी मौजूद रहे। जलंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत की रिपोर्ट। सिद्ध शक्तिपीठ श्री देवी तला मंदिर में प्रजापिता ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की ओर से एक प्रदर्शनी का आयोजन किया गया, जिसमें सुखदेव भाई, जनकराज भाई, सुरेंद्र भाई ने कहा कि वर्तमान समय में चारों ओर अत्याचार, भ्रष्टाचार, असत्य, अहिंसा और अश्लीलता का बोलबाला है। धर्म अपनी चरम सीमा पर है और पाप का घड़ा भर चुका है। हर मनुष्य दुखी और अशांत है। जब भी अधर्म बढ़ता है तो परमात्मा को इस धरती पर आना ही पड़ता है, इसीलिए परमात्मा आ चुके हैं। इस अवसर पर सुनीता बहन, रूप कुमार, अजीत भाई, जगजीत भाई, सागर भाई, राम कुमार, अनीता माता सहित सभी सदस्यगण मौजूद रहे। जलंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत की रिपोर्ट। शांति जी, हम ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय आदर्श नगर की तरफ से आए हैं। देवीतला मंदिर में हर संडे को हमारी यहाँ पर प्रदर्शनी लगती है, जिसमें हम अपने बारे में, परमात्मा के बारे में स्वयं का ज्ञान, क्या कौन है हम और परमात्मा कौन है उनके बारे में बताया जाता है। इसमें हमारा गृहस्थ जीवन सुखी होता है, नशा मुक्ति के बारे में भी समझाया जाता है और एक तरह से पूरा ज्ञान मिल जाता है, तो जिससे हमारी ज़िंदगी, पूरा जीवन बदल जाता है। तो यहाँ पर आइए, आपको मौका मिल रहा है कि आप आइए और ये इसके बारे में समझिए, जानिए। ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय
आदर्श नगर की तरफ से, आप सेंटर में भी जाके समझ सकते हो सब कुछ, और ये बहुत अच्छा ज्ञान है, इसलिए मेरा जीवन बदल गया। मैं चाहती हूँ आप सबका भी जीवन बदला जाए, बड़ा सुखमय और खुशहाल जीवन बन जाएगा। ओम शांति। और अब अंत में हलचल की गतिविधियों पर एक नज़र फिर से। फिलौर के विश्वकर्मा मंदिर के निकट एक घर को चोरों ने बनाया निशाना, 10,000 रुपए की नकदी और 21 तोले सोना चोरी कर हुए फरार। जलंधर पश्चिम विधानसभा उपचुनाव को लेकर जलंधर वेस्ट के अलग अलग वार्डों में आपकी चुनावी सभाएं, मुख्यमंत्री भगवंत मान की पत्नी डॉक्टर गुरप्रीत कौर और विधायक रमन अरोड़ा हुए शामिल। इसके साथ ही अब तक की गतिविधियां समाप्त होती हैं और ताजा जानकारी के लिए देखते रहिए हलचल।